आज करेंगे ये बूढ़ा कंप्यूटर को अपग्रेड। इसमें इंटेल का मदरबोर्ड, पेंटियम प्रोसेसर, 2 GB रैम और पाटा हार्ड ड्राइव लगा हुआ है, जिसका अब नामो निशान भी नहीं है, इसलिए इसको करना पड़ेगा अपग्रेड। कस्टमर को इसमें बच्चा लोग को डीसीए का कोर्स कराना है। सारा पार्ट पुर्जा को खोलकर निकाल देते हैं और लगाएंगे सस्ता में पावरफुल मदरबोर्ड, i5 प्रोसेसर, 8 GB रैम, 128 GB SSD। ये कॉन्फ़िगरेशन डीसीए का कोर्स के लिए बढ़िया है या नहीं, कमेंट में बताना और वीडियो को शेयर भी करना। असेंबल करके सारा बेसिक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर देते हैं। आज का सेवा समाप्त। बाय बाय, टाटा।